Hello everyone. So this lecture is about classification of viruses, and as you all know that viruses are heterogeneous in nature. So many different kinds of viruses are present in nature. Different kinds of viruses with different shapes, different characteristics. So there are large number of viruses are present in nature. Even on a human body, 10 times trillion viruses are present, is estimated to be present. So these are heterogeneous entities, so it is not very easy to classify viruses. So there are number of parameters on the basis of which viruses are classified. So we have a few systems for classification of viruses, and these are: so viruses can be classified on the basis of these parameters, like type of nucleic acids, structure or symmetry of the capsid, host species, then presence or absence of envelope, and there are many other parameters also on the basis of which viruses can be classified. So this is one thing. Then there is a formal system of viral classification, which is universally accepted, a formal system. And then there is Baltimore classification system. So these are three main classification systems which I am going to discuss in this lecture. So let us discuss all these one by one. So classification on the basis of, first of all, type of nucleic acid, structure or symmetry of the capsid, host species, or presence or absence of the envelope. So first, let us take up based on the type of nucleic acid. So based on the type of nucleic acid, viruses are divided broadly into DNA viruses or RNA viruses. You know, viruses that contain DNA as a genome and viruses that contain RNA as a genome. Then they are further divided on the basis of number of strands of genome present. So whether the genome which is present is a single stranded or double stranded, whether the genome is linear or circular, whether the genome is segmented, and how many number of pieces of nucleic acids are present in the virion. And then the sense of the strand in single-stranded RNA. In case of single-stranded RNA molecule, genome, which strand is present, which sense is present, plus sense or minus sense. So we can have a look at table 16.1 from Prescott. So this is table 16.1. Prescott, types of viral nucleic acid, Prescott में से लिया है ये. So इसमें क्या है कि दो तरह के main viruses हैं based on the nucleic acid type. DNA viruses है single और RNA viruses है. फिर DNA viruses में single stranded है, double stranded है. फिर RNA viruses में single stranded है, double stranded है. Then आगे उनका nucleic acid structure जो है वो कैसा है. So in case of single stranded RNA, linear है, सिंगल स्ट्रैंड है या सर्कुलर है, सिंगल स्ट्रैंड है. देन इन केस ऑफ डबल स्ट्रैंडेड, देर इज़ ओनली वन टाइप, लीनियर डबल स्ट्रैंड, लीनियर है और डबल स्ट्रैंडेड है. ठीक है, और आगे यहाँ पे एग्जांपल्स भी दिए हुए हैं. एंड इन डबल स्ट्रैंडेड देर इज़ लीनियर डबल स्ट्रैंड विद सिंगल चेन ब्रेक. एज यू कैन सी दैट ये डबल स्ट्रैंडेड है, ठीक है, लीनियर है, लेकिन बीच में सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक्स भी हैं, एक सिंगल स्ट्रैंड में ब्रेक्स भी हैं बीच बीच में. देन डबल स्ट्रैंड विथ क्रॉस लिंक्ड एंड्स, डबल स्ट्रैंडेड है लेकिन जो एंड्स हैं वो क्रॉस लिंक्ड हैं. और यहाँ पे साथ में एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं, यू कैन गो थ्रू दिस टेबल एंड रीड दिस. ओके, सो लेट्स मूव फर्दर. नाउ बेस्ड ऑन द सिमेट्री ऑफ द न्यूक्लिक एसिड, उसमें क्या है कि बेस्ड ऑन सिमेट्री ऑफ द कैप्सिड, वायरसेस आर डिवाइडेड मेनली इनटू थ्री काइंड्स. फर्स्ट इज द रॉड शेप्ड वायरसेस,
and they have helical symmetry. Then spherical viruses, and they have icosahedral symmetry. And then complex viruses, which are complex in nature as they are composed of several different parts with separate shapes and symmetries. For example, T4 bacteriophage के बारे में हम कुछ डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है. देन पॉक्स वायरसेस, दे आर ऑल्सो कॉम्प्लेक्स वायरसेस. इनके बारे में मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, ठीक है. वी हैव वायरसेस विद आइकोसाहेड्रल सिमेट्री, वी हैव वायरसेस विद हेलिकल सिमेट्री, देन वी हैव एनवलप्ड वायरसेस, एंड वी हैव कॉम्प्लेक्स वायरसेस. तो मेनली अगर सिमेट्री के बेस पे, अगर सिमेट्री ऑफ द न्यूक्लियोकैप्सिड, अगर न्यूक्लियोकैप्सिड की सिमेट्री के बेस पे अगर डिवाइड करना हो तो थ्री काइंड में हम डिवाइड करेंगे, रॉड शेप्ड, स्फेरिकल वायरसेस और कॉम्प्लेक्स वायरसेस. ये हो गया, ठीक है. नेक्स्ट, नाउ बेस्ड ऑन होस्ट स्पीशीज, प्लांट्स आर डिवाइडेड इनटू फोर काइंड्स: एनिमल वायरसेस, प्लांट वायरसेस, बैक्टीरियोफेजेस एंड आर्के वायरसेस. तो अब ये जो टाइप है ये बहुत ईजी है, दैट इज़ वेरी सिंपल. जो वायरसेस एनिमल्स को इन्फेक्ट करेंगे होंगे एनिमल वायरसेस, जो वायरसेस प्लांट्स को इन्फेक्ट करेंगे वो होंगे प्लांट वायरसेस, जो करेंगे बैक्टीरिया को इन्फेक्ट होंगे बैक्टीरियोफेजेस, और जो करेंगे आर्के को इन्फेक्ट होंगे आर्के वायरसेस. तो जनरली क्या होता है कि जो वायरसेस एनिमल्स को इन्फेक्ट करेंगे वो वायरसेस प्लांट्स को, बैक्टीरिया को और आर्के को इन्फेक्ट नहीं करते हैं. जो वायरसेस प्लांट्स को इन्फेक्ट करेंगे वो एनिमल्स को, बैक्टीरिया को और आर्के को नहीं करेंगे. वैसे ही जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करेंगे वायरसेस, वो दूसरे एनिमल्स को या प्लांट्स को या आर्के को इन्फेक्ट नहीं करेंगे. एंड लाइकवाइज आर्के वायरसेस भी आर्के को ही करेंगे इन्फेक्ट, और किसी किंगडम के ऑर्गेनिज्म को इन्फेक्ट नहीं करेंगे. तो इंटर किंगडम वायरसेस जो होते हैं वो इंटर किंगडम जनरली ऑलमोस्ट ऑलवेज मूव नहीं करते हैं. विद इन वन किंगडम एनिमल वायरसेस जो हैं वो इंटर स्पीशीज जंप कर सकते हैं, एक स्पीशीज से दूसरे स्पीशीज में जंप कर सकते हैं. लेकिन एनिमल वायरसेस प्लांट्स को इन्फेक्ट करें ऐसा बहुत रेयर होता है. बट वी डू हैव सम एक्सेप्शंस, कुछ एक्सेप्शंस हैं हमारे पास. सो आई वुड लाइक टू शो यू दैट. सो दिस इज टेबल 16.2 फ्रॉम प्रेस्कॉट, सम कॉमन वायरस ग्रुप्स एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स. इस टेबल को मैं फर्दर डिस्कस करूँगी क्लासिफिकेशन में, लेकिन इसमें एक चीज़ आपको दिखाना है, वो है दिस थिंग, आरएनए वायरसेस, डबल स्ट्रैंडेड, देन रियोविरिडिफेम. पता नहीं आप इसको ठीक से देख पाओगे कि नहीं, काफ़ी छोटा है ये, बट रियोविरिडे फैमिली है. उस फैमिली के अंदर जो वायरसेस आते हैं वो अगर आप देखें तो वो एनिमल्स को भी इन्फेक्ट करते हैं और प्लांट्स को भी इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है. यानी जो रियोविरिडे एक फैमिली है, उस फैमिली के अंदर जो वायरसेस हैं उनमें से कुछ वायरसेस वर्टिब्रेट्स को इन्फेक्ट करते हैं, कुछ इन्वर्टिब्रेट्स को इन्फेक्ट करते हैं और कुछ प्लांट्स को करते हैं. कुछ ऐसे वायरसेस हैं जो इन्वर्टिब्रेट्स को भी इन्फेक्ट करते हैं और प्लांट्स को भी इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है. तो यानी कि एनिमल्स को भी इन्फेक्ट करते हैं और प्लांट्स को भी इन्फेक्ट करते हैं. तो ये एक एक्सेप्शन है, बाकी अगर आप इस टेबल में देखोगे तो इसमें कहीं पर भी ऐसा नहीं है. मतलब अगर एनिमल वायरसेस हैं तो एनिमल्स ही हैं, अगर प्लांट है तो प्लांट, बैक्टीरिया तो बैक्टीरिया, कहीं पर भी ऐसा नहीं है. सिर्फ ये एक जगह पे है ऐसा, जहाँ पे एक ही फैमिली के वायरसेस हैं जो प्लांट्स को भी इन्फेक्ट करते हैं और एनिमल्स को भी इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है. तो इसको टेबल को हम फिर से आगे डिस्कस करेंगे. Now, based on presence or absence of envelope, again viruses are divided into two kinds: naked viruses, and enveloped viruses. तो naked viruses में जो viruses हैं वो nucleocapsid form में ही रहते हैं, ठीक है, और कुछ उसमें होता नहीं है. capsid होता है और अंदर genome होता है. examples हमारे पास हैं tobacco mosaic virus है, bacteriophages हैं कई, ठीक है, और एडिनो वायरस भी है, दैट इज़ ऑल्सो न्यूक्लियोकैप्सिड.
फिर उसके अलावा ओके देन एनवेलप वायरसेस जो हैं, ज़्यादातर जो एनिमल वायरसेस होते हैं एनवेलप्ड होते हैं. एनवेलप मतलब न्यूक्लियो कैप्सिड होता है और बाहर से एनवेलप भी होता है. तो इसमें इसमें जनरली लिपिड बायलेयर होती है जो कि कैप्सिड के अराउंड होती है. एंड वो जो लिपिड बायलेयर होती है उसमें होस्ट प्रोटीन्स भी, होस्ट प्रोटीन्स भी होते हैं और वायरल स्पेसिफिक प्रोटीन्स भी होते हैं. ये मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था आपको. इसमें एग्जांपल्स हैं बहुत सारे. इसमें इन्फ्लुएंजा वायरस है, डेंगू वायरस है, एचआईवी है, कोरोना वायरस है, मीजल्स जीका वायरस एंड मैनी नंबर ऑफ एनिमल वायरसेस आर एनवेलप वायरसेस. नाउ ये जो मैंने चार फैक्टर्स बताए जिसके बेसिस पे हमने क्लासिफिकेशन जिसके बेसिस पे वायरसेस को क्लासिफाई किया जाता है, अदर देन दैट देर आर अदर फैक्टर्स ऑल्सो विच आर यूज फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ वायरसेस एंड दीज आर दीज मैनी. डायमीटर ऑफ द विरियन, वायरसेस कैन बी क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ डायमीटर ऑफ द विरियन और न्यूक्लियो कैप्सिड. वायरसेस कैन बी क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ कैप्सोमेयर्स in icosahedral viruses. Then viruses can be classified on the basis of immunologic properties. Then on the basis of gene number and genomic map, viruses can be classified. Then these can be classified on the basis of intracellular location of the viral replication. Then presence or absence of the DNA intermediate that happens in single-stranded RNA viruses like retroviruses. Then type of virus release, how viruses or virions are released from the host cell. Then based on the disease caused or the special clinical features viruses are having and method of transmission also, viruses can be classified. So let me show you the table which I showed you before from the Prescott in order to see this classification. So this table 16.2 from Prescott shows some common virus groups and their characteristics, and this is very interesting. थोड़ा डिस्क्रिप्टिव है, थोड़ा बड़ा है, लेकिन ये इंटरेस्टिंग है काफ़ी. तो इसमें आप देखो अगर तो वायरसेस को न्यूक्लिक एसिड के बेसिस पे पहले डिवाइड किया हुआ है. आरएनए वायरसेस हैं, डीएनए वायरसेस हैं. आरएनए वायरसेस हैं तो सिंगल स्ट्रैंडेड हैं, डबल स्ट्रैंडेड हैं. डीएनए है तो सिंगल है, डबल है. देन आगे इनकी कैप्सिड सिमेट्री क्या है, तो सिंगल है तो आइकोसाहेड्रल है या फिर हेलिकल सिमेट्री है. देन वेदर द वायरसेस हैव एनवेलप और दीज डू नॉट हैव एनवेलप, प्रेजेंस ऑफ एनवेलप. सो देन द साइज ऑफ द कैप्सिड अगेन. Okay, and there is a range, size of the capsid in nanometers, and there is a range, like if you can see that 22 to 30 nanometers quite range. Then number of capsomeres present, then in which group viruses are placed, like, and these are the families actually, the coronaviridae family is the pehla. Then host range, kaun se inme host hai. To ye kafi interesting example hai. To isme jaise ki picornaviridae family hai, ठीक है, पिकोरोनाविरिडे फैमिली है, उस फैमिली के अंदर वायरसेस हैं. ये जो फैमिली है, ऑर्डर है, ये एक फॉर्मल क्लासिफिकेशन में आएगा जिसको मैं आगे एक्सप्लेन करूँगी. तो अभी आपको इतना समझ लो कि ये एक फैमिली है वायरसेस की. ठीक है, यहाँ जो दिया हुआ है वायरस ग्रुप, ये सारा फैमिली है, वायरसेस की फैमिली है. तो एक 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 यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं. जैसे पिकोरोनाविरिडे फैमिली है, ठीक है, ये एक फैमिली है. ठीक है, और इस फैमिली के अंडर जितने वायरसेस आते हैं वो सारे क्या हैं, एनिमल वायरसेस हैं. देन इस फैमिली के अंदर जितने वायरसेस हैं उन सब में जो जो कैप्सोमेयर्स हैं वो कितने होते हैं, कैप्सिड में जो कैप्सोमेयर्स हैं 32 कैप्सोमेयर्स होते हैं. ठीक है, उसके बाद जो साइज़ है कैप्सिड का वो रेंज करता है फ्रॉम 22 टू 30 नैनोमीटर्स. ये बहुत स्मॉल रेंज है. ठीक है, तो जितने वायरसेस इस फैमिली के अंदर है, कोई 22 नैनोमीटर्स का साइज़ होगा किसी का, 30 नैनोमीटर्स का साइज़ होगा किसी का, बीच में साइजेस होंगे. ठीक है, देन
जितने भी वायरसेस इसमें पिकोरोनाविरिडे फैमिली के अंदर आते हैं ये सारे के सारे नेकेड वायरसेस होते हैं, इनमें एनवेलप प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। और इन सब की जो कैप्सिड सिमेट्री है वो क्या है, जाहिर सी बात है कैप्सोमेयर्स हैं तो आइकोसाहेड्रल सिमेट्री है, नहीं सॉरी कैप्सोमेयर्स तो हेलिकल में भी होंगे लेकिन इनमें आइकोसाहेड्रल सिमेट्री है, ठीक है। देन जितने भी वायरसेस हैं वो क्या है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरसेस हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखें तो टोगाविरिडे, टोगाविरिडे फैमिली के अंदर जो वायरसेस हैं वो सारे क्या हैं, एनिमल वायरसेस हैं। इन सब में भी जो कैप्सोमेयर्स हैं वो 32 कैप्सोमेयर्स प्रेजेंट हैं। देन इसमें जो साइज़ है कैप्सिड का वो क्या है, 40 to 70 नैनोमीटर्स की रेंज है, और ये रेंज थोड़ी सी बड़ी है एज़ कम्पेयर टू इपिकोरोनाविरिडे फैमिली के अंदर के जो वायरसेस हैं उनसे, 40 to 70 नैनोमीटर्स। यहाँ ब्रैकेट में ई लिखा है, ई मतलब एनवेलप्ड वायरसेस हैं, ये सारे वायरसेस जो हैं इनमें एनवेलप प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इन सब की जो कैप्सिड सिमेट्री है वो क्या है, आइकोसाहेड्रल है, सारे सिंगल स्ट्रैंडेड वायरसेस हैं और सारे के सारे आरएनए वायरसेस हैं, ठीक है। देन देयर इज रेट्रोविरिडे, थर्ड फैमिली है रेट्रो, रेट्रोविरिडे फैमिली जो है वो उससे हम वाकिफ हैं क्योंकि जो रेट्रो वायरसेस हैं वो रेट्रोविरिडे फैमिली में ही आते हैं, ठीक है। इस फैमिली में भी जितने भी वायरसेस हैं वो क्या हैं, एनिमल वायरसेस हैं, और इसमें कैप्सोमेयर्स की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, नंबर ऑफ कैप्सोमेयर्स, क्योंकि इसमें मेरे ख्याल से जो रेंज होगी वो काफ़ी बड़ी होगी, ठीक है। इसमें जो साइज़ है वो एक ही साइज़ दिया हुआ है, 100 नैनोमीटर, यानी कि जितने भी वायरसेस रेट्रोविरिडे फैमिली के अंदर हैं उन सबका साइज़ 100 नैनोमीटर्स है, सेम साइज़ है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, सारे ही एनवेलप्ड हैं, सारे एनवेलप्ड वायरसेस हैं, ठीक है। प्रेजेंस प्लस लिखा यानी कि एनवेलप्ड है। देन आई के आगे लगाया आइकोसाहेड्रल सिमेट्री है लेकिन एक क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो क्वेश्चन मार्क क्यों लगा हुआ है यहाँ पे, तो क्वेश्चन मार्क जो लगा है वो इसलिए लगा होगा क्योंकि अभी क्लैरिटी नहीं होगी, अब हो सकता है कुछ वायरसेस आइकोसाहेड्रल होंगे, कुछ हो सकता है आइकोसाहेड्रल ना हो, इसमें क्लैरिटी नहीं है, दैट्स व्हाई देयर इज अ क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अगेन दीज आर सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरसेस। तो कोरोना वायरस, तो कोरोनाविरिडे फैमिली जो है इसमें हम इंटरेस्टेड हैं बिकॉज कोरोना वायरसेस जो हैं वो बिलोंग टू दिस फैमिली कोरोनाविरिडे, और इसमें अगर आप देखें तो सारे एनिमल वायरसेस हैं, और जो कैप्सिड साइज ऑफ द कैप्सिड है अगर केवल हम न्यूक्लियो कैप्सिड को देखें तो उस उनमें जो साइज रेंज है वो है 14 to 16 नैनोमीटर्स, ठीक है, जो हेलिकल पार्ट है जो कि कैप्सिड है अंदर का, और उसके बाहर जो एनवेलप है, एनवेलप का अगर देखें तो 80 to 160 नैनोमीटर्स की रेंज है, ठीक है। सभी वायरसेस में एनवेलप होता है, ठीक है, और जो सिमेट्री है वो हेलिकल है, अंदर से हेलिकल न्यूक्लियो कैप्सिड हेलिकल है और बाहर से एनवेलप है, ठीक है। तो उसी तरह से बाकी फैमिलीज भी हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप इस टेबल को अच्छे से एक बार देखिए, ठीक है, गो थ्रू दिस टेबल। सो नाउ कमिंग ओवर टू फॉर्मल सिस्टम ऑफ वायरल क्लासिफिकेशन। तो फॉर्मल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में क्या है कि इन 1971 द इंटरनेशनल कमिटी फॉर टेक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस ICTV डेवलप्ड अ यूनिफॉर्म क्लासिफिकेशन सिस्टम एंड डिवाइडेड वायरसेस इनटू वेरियस टैक्सा। तो क्या हुआ कि अब वायरसेस जो हैं उनकी जो डिस्कवरी होनी शुरू हुई वो लेट 19th सेंचुरी में डिस्कवरी शुरू हुई थी ना, 1874 में जब चार्ल्स चैम्बरलैंड ने अपना, मैंने आपको बताया था कि अपना वो एक बैक्टीरियल फिल्टर उन्होंने एक इन्वेंट किया था, वो बैक्टीरियल फिल्टर को इस्तेमाल करके कई जो साइंटिफिक ग्रुप्स हैं उन्होंने वायरसेस को डिस्कवर किया। फिर उसके बाद
1874 में, 1874 में उन्होंने डिस्कवर किया था। फिर 1935 में स्टेनले जो साइंटिस्ट थे उन्होंने टोबैको में से एक वायरस, पहला वायरस जो है उसको उसको क्रिस्टलाइज किया था, ठीक है। और उसका जो स्ट्रक्चर है वो पहली बार डिस्कवर हुआ था 1935। तो उसके बाद काफ़ी सारे वायरसेस जो हैं वो उनकी डिस्कवरी हुई, उनकी स्ट्रक्चरल करेक्टराइजेशन हुई। तो बाय 1960s, लेट 1960s, तो काफ़ी सारे वायरसेस आ चुके थे। ये चीज़ इस्टेब्लिश हो गई थी कि भैया हमारे पास नई कोई इन्फेक्शियस एंटिटी है, नया एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गया है, सब माइक्रोस्कोपिक लिविंग एंटिटी। तो उसको फिर अब आगे लाइक जैसे दूसरे एनिमल्स को, दूसरे ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करते हैं, तो वायरसेस को भी क्लासिफाई करने की ज़रूरत महसूस हुई रिसर्चर्स को। तो उसमें जो एक कमेटी इन्होंने बनाई, इंटरनेशनल कमेटी फॉर टेक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस, तो इन्होंने फिर एक सोचा कि जैसे और ऑर्गेनिजम्स का है वैसे वायरसेस का भी एक यूनिफॉर्म क्लासिफिकेशन सिस्टम होना चाहिए। तो उन्होंने उस समय वायरसेस को डिवाइड किया था इनटू ये कितने, 5 टैक्सास में, ठीक है। तो ऑर्डर, फैमिलीज, सब फैमिलीज, जेनेरा और वायरस। सो ICTV, इंटरनेशनल कमिटी फॉर टेक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस, डिवाइडेड वायरसेस जो उस समय थे इनटू दीज वेरी टेक्सास, ठीक है। ऑर्डर, फैमिलीज, सब फैमिली, जेनेरा एंड वायरस, ठीक है। 1, 2, 3, 4, 5, तो ये 5 टैक्सा में उन्होंने उस समय वायरसेस को जो है वो डिवाइड किया। तो जब हम ब्रॉक देखते हैं तो ब्रॉक में बहुत ज़्यादा इस फॉर्मल सिस्टम के बारे में उन्होंने ज़्यादा इस पे फोकस नहीं किया, थोड़ा बहुत उन्होंने बताया। और उन्होंने बताया है कि जो फैमिली है ना, फैमिली में ज़्यादा फैमिली को, आउट ऑफ ऑल दीज फैमिली को ज़्यादा वेट मिलता है, ठीक है। स्पेशल फैमिली हैज़ गॉट अ स्पेशल वेट बिकॉज मेम्बर्स ऑफ द फैमिली ऑफ ऑल वायरसेस दे हैव सिमिलर विरियन मॉर्फोलॉजी, जीनोम स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटजी ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है। पे अटेंशन टू दिस पॉइंट दैट फैमिली, द मेम्बर्स ऑफ द फैमिली ऑफ वायरसेस, एक ही फैमिली में जितने भी वायरसेस होते हैं, मैंने आपको पिछले टेबल में बताया था ना, टेबल में क्या दिया हुआ था, फैमिली दी हुई थी वायरसेस की, और फिर आगे उनका उनका दूसरे कैरेक्टरिस्टिक्स थे, ठीक है। तो एक ही फैमिली के अंदर जितने भी वायरसेस आते हैं उन सब में विरियन की मॉर्फोलॉजी यानी उसका जो स्ट्रक्चर है वो, जीनोम का स्ट्रक्चर और जो रेप्लिकेशन की जो स्ट्रेटजी है वो सिमिलर होती है, इसीलिए फैमिली को ज़्यादा वेट मिलता है। तो ब्रॉक में इतना ही कवर किया है फॉर्मल सिस्टम वायरल क्लासिफिकेशन, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो इसमें लेकिन क्या है और आगे वो देखते हैं। तो जो पहली ICTV की जो रिपोर्ट थी वो 1971 में आई थी, और उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग तो उस समय पे ओनली 2 फैमिलीज वर लिस्टेड, 2 फैमिलीज, 27 जेनरा, 10 सब जेनरा एंड 18 वायरस ग्रुप्स उस समय पे लिस्ट हुए थे, ठीक है। ऑर्डर तब नहीं आया था, ठीक है। तो 2 फैमिलीज उस समय थी वायरसेस की, वे 27 जेनरा, 10 सब जेनरा एंड 18 वायरस ग्रुप्स में तब डिवाइड हुआ था, ठीक है। उसके बाद फिर 1991 में फर्स्ट ऑर्डर वाज इस्टेब्लिश्ड एंड दैट वाज मोनोनिगा विरेल्स, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर मोनोनिगा विरेल्स वाज दैट केम। अच्छा, इनको किस तरह से इनका जो नॉमनक्लेचर है वो कैसा है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। अभी तो आप समझ लो कि ऑर्डर था मोनोनिगा विरेल्स, तो वो पहला 1991 में पहले फर्स्ट ऑर्डर वाज इस्टेब्लिश। उसके बाद बाय 2001 वायरसेस वर डिवाइडेड इंटू 3 ऑर्डर्स। तो 2001 तक हमारे पास 3 ऑर्डर्स थे, 56 फैमिलीज थी, 9 सब फैमिलीज थी, 233 जेनरा एंड 1,550 वायरस वायरस स्पीशीज तब तक आइडेंटिफाई हुए थे, ठीक है। उसके बाद 2019 में
पहला फाइलम आया, दैट इज़ निगार्ना वेरिकोटा. पहला फाइलम इस्टेब्लिश हुआ निगार्ना वेरिकोटा एंड रिल्म राइबोविरा. तो पहला फाइलम और पहला रियल दैट इज़ राइबोविरिया, ये इस्टेब्लिश हुए 2019 में. ठीक है, उसके बाद फिर एंड ड्यूरिंग दैट टाइम, मतलब बाय 2019, 5,560 स्पीशीज ऑफ वायरसेस हैड बिन इस्टेब्लिश्ड. ठीक है, तो जो पहला जब 1971 तक कितने वायरसेस इस्टेब्लिश हुए थे, 18 वायरस ग्रुप्स इस्टेब्लिश हुए थे. ठीक है, मतलब 18 वायरस स्पीशीज जो है वो इस्टेब्लिश हुई थी, और बाय 2019 5,560 वायरस स्पीशीज अभी तक आइडेंटिफाई हुई हैं, इस्टेब्लिश हुई है. ठीक है, और इसी में जो जब 1971 में जब तो 1971 में कितने टेक्सॉन आइडेंटिफाई हुए थे, इस्टेब्लिश हुए थे, 5 टेक्सॉन इस्टेब्लिश हुए थे, और वो क्या थे, ऑर्डर, फैमिली, सब फैमिली, जीनस एंड स्पीशीज. तो ओनली 5 टेक्सॉन वर इस्टेब्लिश्ड इन 1971. उसके बाद ICTV मार्च 2021 के रिपोर्ट के मुताबिक 15 टेक्सॉन्स हैव बीन इस्टेब्लिश्ड. तो अब हमारे पास वो 5 से बढ़कर टेक्सॉन्स बढ़ के 15 हो गए हैं. ठीक है, नाउ viruses they'll be characterized on the basis of 15 taxon like in 15 taxons. to sabse pehla jo taxon hai wo hai realm, uske baad hai subrealm, then kingdom, then subkingdom, then phylum, subphylum, class, subclass, order, suborder, family, subfamily, genus, subgenus, species, aur species ke bhi aage number of variants. ठीक है, वो अभी आगे यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड नहीं किया है, अभी तक स्पीशीज तक ही रखा है. ठीक है, तो ये 15 टेक्सॉन्स में अब जो वायरसेस हैं उनको क्लासिफाई किया जाएगा. ठीक है, तो इसमें यहाँ आगे मैंने इनका जो नॉमनक्लेचर है, इनको किस तरह से नाम दिए गए हैं वो भी यहाँ पे मेंशन किया है. ठीक है, तो जो रिल्म है उसमें क्या है कि जो भी नाम होगा उसमें जो सफिक्स होगा वो होगा विरिया. ठीक है, जैसे राइबोविरिया. देन सब रिल्म जो है वो वीरा. ठीक है, वैसे किंगडम में आगे क्या लगेगा, विरे. सब किंगडम में आगे क्या लगेगा, वेराइटस. फाइलम में आगे क्या लगेगा, विरिकोटा. सब फाइलम में क्या लगेगा, विरिकोटीना. देन विरिसीड्स, देन विरिसिटेडे, देन वायरेल्स. उसके बाद सब ऑर्डर में लगेगा विरिने. फैमिली, फैमिली इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो फैमिली में लगेगा विरिडे. तो ये आप लोग याद रखना, फैमिली के नाम क्या आ गया था, विरिडे. जैसे कोरोना विरिडे, जैसे रेट्रो विरिडे. ठीक है, उसके अलावा उसके बाद जो जीनस, सब जीनस और स्पीशीज है उनमें सब में नाम क्या आगे लगता है, वायरस. तो ये थोड़ा सिंपल हो जाता है. ठीक है, इसमें आपको पेपर आपको दिखाती हूँ. तो ये नेचर माइक्रोबायोलॉजी में अप्रैल 2020 में ये पेपर पब्लिश हुआ है, और ये इसी में इन्होंने ही ये जो पेपर पब्लिश किया है, ये इंटरनेशनल कमेटी ऑफ टैक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस एग्जीक्यूटिव कमेटी ने ही पब्लिश किया है, जिसमें इन्होंने 15 हायरार्कियल रैंक्स के बारे में इन्होंने एक तरह से यहाँ पे डिक्लेयर किया है, पूरा उसके उसको एक्सप्लेन भी किया है. ठीक है, तो इसमें इन्होंने यहाँ पे बताया है और कंपेयर किया है ICTV टैक्सोनॉमिक रैंक 1991 से लेके 2019 के बीच में क्या क्या चेंजेस आए हैं. ठीक है, पहले क्या रैंक सिस्टम था, अब क्या रैंक सिस्टम है, नया रैंक सिस्टम जो है, क्योंकि बहुत सारे नए नए वायरसेस जो हैं वो हर साल डिस्कवर हो रहे हैं, ये आप सब लोगों के सामने ही हैं. ठीक है, और भी आगे फ्यूचर में नए नए वायरसेस आने वाले हैं, तो इसलिए ये एक बड़ा हायरार्कियल एक
सिस्टम जो है इन्होंने डेवलप किया है। और तो अगर आप ये फिगर देखें, कंपैरिजन ऑफ आईसीटीबी टैक्सोनॉमिक रैंक हायरार्की फ्रॉम 1991 टू 2017 एंड देन 2019, तो इसमें आप देखें तो जो सिस्टम ये बनाया गया है, तो इसमें ये जो सिस्टम बनाया है ये बना है फ्रॉम मोस्ट डाइवर्स टू लीस्ट डाइवर्स, ठीक है। तो सबसे लीस्ट डाइवर्स जो है वो सबसे नीचे है, दैट इज़ रियल्म, ठीक है। रियल्म जो है वो सबसे लीस्ट डाइवर्स है। सो अभी तक एक ही रियल्म है जो कि इस्टेब्लिश हुआ है, एंड दैट इज़ राइबोविरिया। देर इज़ ओनली वन रियल्म विच हैज़ बीन आइडेंटिफाइड, दैट इज़ राइबोविरिया। इसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगी मैम। अच्छा, तो 2019 तक देर इज़ वन रियल्म, यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है, देर इज़ वन रियल्म विच वॉज आइडेंटिफाइड, देन सब रियल्म में अभी कुछ नहीं है, ज़ीरो, देन किंगडम ज़ीरो, सब किंगडम ज़ीरो, फाइलम देर इज़ वन फाइलम अभी तक जो इस्टेब्लिश हुआ है, देन देर आर टू सब फाइलम्स, देन देर आर सिक्स क्लासेस, देर इज़ ज़ीरो सब क्लास, देन देर आर 14 ऑर्डर्स, देन देर आर 7 सब ऑर्डर, 150 फैमिली, 79 सब फैमिली, 1019 जीनस, 59 सब जीनस, एंड देन 5560 वायरस स्पीशीज, ठीक है। तो ये अभी तक 2019 तक इतना अभी तक इस्टेब्लिश हुआ है, ठीक है। तो ये है। अब इसके अलावा रियल्म क्या है ये भी एक बार देख लेते हैं। तो रियल्म क्या है, एक बार रियल्म देख लेते हैं। तो ये मैंने उसी पेपर में ये कुछ पोर्शन जो है इसको हाईलाइट किया हुआ है। तो इसमें है कि जो रियल्म है, राइबोविरिया टैक्सॉन जो है, राइबोविरिया इज़ अ रियल्म विच इज़ अ न्यूली क्रिएटेड टैक्सॉन, और अभी तक ये एक ही रियल्म जो है वो इस्टेब्लिश हुआ है। और जो राइबोविरिया है, दैट इज़ दैट करेंटली इंक्लूड्स ऑल आरएनए वायरसेस इनकोडिंग एंड आरएनए डायरेक्टेड आरएनए पॉलीमरेज। तो वो सारे आरएनए वायरसेस जो कि आरएनए डायरेक्टेड आरएनए पॉलीमरेज को इनकोड करते हैं, वो सारे राइबोविरिया टैक्सॉन के अंदर आते हैं, ठीक है। तो इसमें जो वायरसेस बाल्टीमोर क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो क्लास 3, क्लास 4 और क्लास 5 के जो वायरसेस हैं वो इस रियल्म के अंडर आते हैं, ठीक। तो दिस इज़ अबाउट द राइबोविरिया रियल्म, ठीक है। तो जो यू नो ये जो आपको पता है जो टैक्सॉन्स हैं ये क्या है, ये हायरार्कियल सिस्टम है, ठीक है। हायरार्कियल सिस्टम में क्या है कि सबसे पहले इसमें जो हायरार्की का आपको पता है, हायरार्की क्या होती है, जैसे कोई भी सिस्टम होता है उसमें या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक हायरार्की होती है। तो उसमें सबसे लोअर रैंक होता है, उसके बाद उसे यू नो रैंक बढ़ता चला जाता है, और फिर टॉप मोस्ट पे कोई एक बंदा होता है। फॉर एग्जांपल कोई एक ऑर्गेनाइजेशन देख लो, उसमें जो क्लास 4 एम्प्लॉयज़ सबसे नीचे आएंगे, फिर क्लास 3 एम्प्लॉयज़, फिर क्लास 2 एम्प्लॉयज़, फिर क्लास 1 एम्प्लॉय, और सबसे ऊपर होता है इंस्टीट्यूट का या ऑर्गेनाइजेशन का डायरेक्टर, ठीक है। तो इसी तरह से ये उसी बेसिस पे ये हायरार्कियल सिस्टम है, ये जो 15 रैंक्स हैं जिसमें कि जो कि रियल्म है वो सबसे टॉप पे आता है। देखा जाए तो रियल्म जो है वो सबसे टॉप पे आता है, और ये सबसे कम डाइवर्स होता है, और जो स्पीशीज जो सबसे लोएस्ट रैंक में आती हैं वो सबसे ज़्यादा डाइवर्स होती हैं, ठीक है। देर आर मोर नंबर ऑफ स्पीशीज एंड देर आर फ्यू नंबर ऑफ रियल्म, ठीक है। तो ये है, तो ये एक इंटरेस्टिंग फिगर मुझे मिला है शोइंग क्लासिफिकेशन ऑफ ये तीन वायरसेस को क्लासिफाई किया गया है अकॉर्डिंग टू द 15 रैंक
टेक्सोनॉमिक हायरार्की, ठीक है। तो इसमें इबोला वायरस है, इबोला वायरस जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, देन सार्स को भी वायरस है, देन ये हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस वाले, ये बड़े कॉमन वायरसेस हैं जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, काफ़ी डिजीजेस जो डिजीजेस ये कॉज करते हैं काफ़ी डेडली है। तो इनका हम देख लेते हैं कि किस तरह से ये इनको क्लासिफाई किया गया है। तो इबोला वायरस और सार्स कोवी टू वायरस, ये दोनों ही वायरसेस का जो रियल्म है वो एक ही रियल्म है, दैट इज़ राइबोविरिया। अभी तक एक ही आइडेंटिफाई हुआ है या इस्टेब्लिश हुआ है, राइबोविरिया, ठीक है। इसी में ये दोनों वायरसेस आते हैं, ठीक है। उसके अलावा देन इबोला वायरस का देखें अगर तो राइबोविरिया रियल्म है, देन निगार्ना वेरिकोटा फाइलम विच इज़ द ओनली वन फाइलम दैट वी हैव, 2019 में ही ये एक रिल्म और ये निगार्ना वेरिकोटा ये जो फाइलम है ये इस्टेब्लिश हुआ है। उसके बाद इसका सब फाइलम है हिपेलो वेरिकोटीना, देन क्लास है मोंजीविरिसीड्स, और उसी तरह से फाइलोविरिडेस की फैमिली है, इबोला वायरस जीनस है, स्पीशीज का नाम है ज़ायरा इबोला वायरस, ठीक है। उसी तरह से जो सार्स को भी टू है वो भी दैट ऑल्सो बिलोंग टू राइबोविरिया रियल, देन इसका ऑर्डर है राइबोविरियल और इसकी फैमिली है कोरोनाविरिडे और इसका जो जीनस है दैट इज़ बीटा कोरोना वायरस और जो स्पीशीज का नाम है वो है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम रिलेटेड कोरोना वायरस, और हम जानते हैं कि इसके आगे वेरिएंट्स भी हैं कई, ठीक है। उसके अलावा जो हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस है, अभी तक इसका और कुछ लोअर हायर मोस्ट जितने भी जो टेक्सॉन्स हैं वो आइडेंटिफाई नहीं हुए हैं, अभी तक सिर्फ इसका ऑर्डर है हमारे पास हर्पीस वायरल्स, देन फैमिलीज हर्पीस वायरिडे, सब फैमिलीज अल्फा हर्पीस वायरिडे एंड जीनस इज सिम्प्लेक्स वायरस एंड स्पीशीज इज ह्यूमन अल्फा हर्पीस वायरस वन, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन है तीन अलग अलग वायरसेस की जो अलग अलग डिजीज़ कॉज करते हैं इनटू 15 हायरार्किकल 15 रैंक टैक्सोनॉमिक हायरार्की। नॉट टॉकिंग अबाउट कोरोना वायरस, क्योंकि आजकल कोरोना वायरस तो चल ही रहा है, सार्स कोवी टू का पेंडेमिक चल रहा है, तो उसमें नेचर पब्लिकेशंस मार्च 2021 में ये पब्लिश हुआ है कि जो कोरोना वायरसेस हैं अभी तक जितनी स्पीशीज आइडेंटिफाई हुए हैं, देर आर 39 स्पीशीज ऑफ कोरोना वायरस, 27 सब जेनेरा हैं, 5 जेनेरा हैं, 2 सब फैमिली हैं, इसमें देर इज़ वन फैमिली दैट इज़ कोरोना वेरिडे एंड वन सब ऑर्डर कोरोना वेरिनी, देन ऑर्डर निडो वेरेल्स एंड राइबोविरिया, हमने पिछले इसमें मैंने आपको फिगर में भी दिखाया था, ठीक है। तो उसमें आप देख सकते हो कि स्पीशीज जो हैं वो ज़्यादा डाइवर्स, देर इज़ अ मोर डाइवर्जेंस एट द स्पीशीज लेवल एंड लीस्ट डाइवर्जेंस एट द हायर ऑर्डर, जो ज़्यादा मतलब हायर रैंक्स हैं उनमें और डाइवर्जेंस कम होती है, ठीक है। जैसे समझ लो कि पेड़ की ये स्टेम है और आगे ये ब्रांचेस हैं, ठीक है। स्टेम तो एक ही रहती है और ब्रांचेस जो हैं वो कई हो जाती हैं। तो ठीक है, कोरोना वायरसेस का ये है 39 स्पीशीज हैं, तो मतलब क्योंकि एनिमल वायरस है तो ये जो स्पीशीज हैं ये अलग अलग एनिमल्स को इन्फेक्ट करती हैं, बैट्स में भी, बैट्स को भी इन्फेक्ट करती हैं, कैमल्स को इन्फेक्ट करती हैं, और कैट्स हैं, डॉग्स हैं, लायन में भी, टाइगर्स में भी हुआ था इन्फेक्शन, ह्यूमंस को भी करती हैं। तो ह्यूमंस को जो देयर आर 7 कोरोना वायरस स्पीशीज विच इन्फेक्ट ह्यूमन, आउट ऑफ दीज 7 4 कॉज माइल्ड इन्फेक्शन, ठीक है। तो देर आर 7 कोरोना वायरस स्पीशीज, 7 कोरोना वायरस स्पीशीज ऐसी हैं जो हम ह्यूमंस को इन्फेक्ट करती हैं, उनमें से 4 स्पीशीज जो हैं वो माइल्ड इन्फेक्शन कॉज करती हैं, माइल्ड जैसे फ्लू लाइक कॉमन कोल्ड। 3 ऐसे स्पीशीज आइडेंटिफाइड हुई हैं
जो कि डेडली जिन्होंने डेडली डिजीज़ कॉज की ह्यूमंस में, और वो तीन क्या है, सार्स को भी वन, मर्स और सार्स को भी टू। सार्स को भी वन जो है वो हुआ था 2002 या 2003 में, ठीक है, चाइना में ही सबसे पहले ये इन्फेक्शन हुआ था सार्स को भी वन का। अभी सार्स को भी वन जो है वो एग्जिस्टेंस में नहीं है, इट हैज़ बीन इरेडिकेटेड। उसके बाद मर्स आया, मर्स 2012 में आया था। मर्स क्या है, मिडल ईस्टर्न रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ये भी कोरोना वायरस ही था, डेडली कोरोना वायरस, ये अभी भी है, और ये मिडल ईस्टर्न मिडल ईस्ट में, ये जो अरेबियन कंट्रीज़ है वहाँ पे ये हुआ था, जो लोग कैमल्स के साथ काम करते हैं उनको ज़्यादा ये इन्फेक्ट किया। और ये भी, इसकी भी थ्योरी यही है कि बैट से आया कैमल्स में और कैमल से आया ह्यूमंस में, तो जंप किया, इंटरस्पीशियस जंप, ठीक है, वायरस जो है वो जंप करता है वन स्पीशीज से दूसरे स्पीशीज में। वहीं पे इसका तो खैर चलो इलाज अब है, उसके बाद अब तो सार्स कोवी टू आ गया है, ठीक है, तो सबको पता ही है कि किस तरह से ये, दिस इज़ हाईली इन्फेक्शियस। तो दिस वॉज अबाउट कोरोना वायरस। और तो स्टूडेंट्स एक नज़र हम रेट्रोविरिडे फैमिली पे भी मार लेते हैं, क्योंकि जो रेट्रोविरिडे फैमिली है और उसी में जितने भी वायरसेस रेट्रोविरिडे फैमिली को बिलोंग करते हैं सारे रेट्रोवायरसेस हैं, ठीक है। और HIV-1 और HIV-2 जो है, HIV-1 स्पेशली, इसने हमें बहुत परेशान किया कई साल। तो बिकॉज इट कॉजेज एड्स, तो इसको एक बार इसका क्लासिफिकेशन थोड़ा सा देख लेते हैं बियॉन्ड रेट्रोविरिडे जो फैमिली है। तो रेट्रोविरिडे फैमिली है उसके अंदर जो जीनस है, देर आर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जीनस उसके अंदर आते हैं। तो देर इज़ गामा रेट्रोवायरस, देन देर इज़ एप्सिलॉन रेट्रोवायरस, देन स्प्यूमा वायरस, देन लेंटी वायरस, देन बीटा रेट्रोवायरस, देन अल्फा रेट्रोवायरस, एंड देन डेल्टा रेट्रोवायरस। तो जो लेंटी वायरस जो जीनस है लेंटी वायरस, उसके अंदर आते हैं हमारा HIV-1, HIV-2, ठीक है। और तो इसको आप एक बार देख लीजिएगा। तो मैंने आपको बताया था ना कि जो फैमिली होती है, फैमिली को स्पेशल वेटेज मिलता है, क्योंकि एक फैमिली के अंदर जितने भी वायरसेस होते हैं ऑल हैव सिमिलर मॉर्फोलॉजी, सिमिलर जीनोम, जीनोम स्ट्रक्चर, एंड सिमिलर रेप्लिकेशन स्ट्रैटेजी, ठीक है, वो एक जैसी होती है, ऑलमोस्ट सिमिलर होती है, मिलती जुलती है एक दूसरे से। सो जितने भी ये रेट्रोवायरसेस हैं ये सब में इनकी जो रेप्लिकेशन स्ट्रैटेजी वो सिमिलर है, इनका जो मॉर्फोलॉजी ओवरऑल वो सिमिलर है, और जो जीनोम है वो भी सिमिलर। तो ये आप लोग आप ध्यान रखिएगा और इसको आप एक बार देख लीजिएगा। नाउ कमिंग ओवर टू फाइनली बाल्टीमोर क्लासिफिकेशन ऑफ वायरसेस। तो हमने, तो दिस इज़ द थर्ड एंड द लास्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम ऑफ वायरसेस। तो हैव यू एवर हर्ड ऑफ दिस नेम डेविड बाल्टीमोर, ये इनकी फोटो है। एंड हैव यू हर्ड ऑफ हिम, ओके आई विल टेल यू एनीवेज। सो डेविड बाल्टीमोर इज अ वायरोलॉजिस्ट एंड ही गॉट द नोबेल प्राइज फॉर फिजियोलॉजी और मेडिसिन इन 1975 फॉर डिस्कवरी ऑफ रेट्रोवायरसेस एंड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। तो ही इज़ अ वन हु डिस्कवर्ड रेट्रोवायरसेस एंड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। सो एक्चुअली आई मेट डेविड बाल्टीमोर एंड पीटर डोहर्टी इन कांग्रेस ऑफ इम्यूनोलॉजी विच हैपन इन विच टुक प्लेस इन 2010 इन जापान इन कोबे। एंड देयर आई गॉट द चांस ऑफ चांस टू मीट दीज टू साइंटिस्ट एंड देयर वर अदर फेमस साइंटिस्ट ऑल्सो लाइक अबुल के अब्बास वॉज ऑल्सो देयर, जिनकी बुक है इम्यूनोलॉजी पे। और सच कहूँ तो जब इन लोगों से मिलते हैं ना, तो आई मीन
दीज पीपल इतना बड़ा काम किया है इन्होंने, नोबल प्राइज़ मिला है इन्हें, लेकिन अगर जब मिलोगे इनको तो पता चलेगा कि कितना कितने हम्बल होते हैं ये लोग. यू नो इनका जो ऑरा होता है इतना पॉजिटिव होता है, जब आप इनके करीब होते हो, इनसे बात कर रहे होते हो, इतना मतलब ऐसा लगता है जैसे कोई संत होते हैं, जैसे सेंट्स जो होते हैं. यू नो कोई एयर नहीं होती, कोई ईगो नहीं लगा मुझे इनमें. वेरी ईजी पीपल, ईजी टू टॉक विद, वेरी जेंटल, वेरी हम्बल. तो आई होप आप लोगों को भी मौका मिले ऐसे साइंटिस्ट से मिलने का. ओके लेट्स मूव. तो जो डेविड बाल्टीमोर है, ओके इन्होंने जो ये क्लासिफिकेशन सिस्टम डेवलप किया, ही डेवलप्ड इट इन 1971 एंड ही डेवलप्ड द क्लासिफिकेशन स्कीम ऑन द बेसिस ऑफ रिलेशनशिप ऑफ वायरल जीनोम टू इट्स mRNA. तो जो स्कीम क्लासिफिकेशन स्कीम इन्होंने डेवलप की, दैट वाज बेस्ड अपॉन दैट इज बेस्ड अपॉन रिलेशनशिप ऑफ द वायरल जीनोम टू इट्स mRNA. So he divided all viruses into 7 classes. So let me show you those. So this is table 9.2 from Brock Biology of Microorganisms, the Baltimore Classification System of Viruses. तो इसमें इन्होंने वायरसेस को जो है, जितने भी वायरसेस हैं सबको 7 क्लासेस में डिवाइड किया है. और क्लास 1 में जो वायरसेस हैं, दे हैव डबल स्ट्रैंडेड डीएनए जीनोम. क्लास 2 वायरसेस हैव सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जीनोम. क्लास 3 वायरसेस हैव डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जीनोम. क्लास 4 हैव सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए जीनोम प्लस कॉन्फिगरेशन, यानी प्लस सेंस स्ट्रैंड होता है. देन जो क्लास 5 वायरसेस हैं, दे हैव सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए जीनोम ऑफ माइनस कॉन्फिगरेशन, यानी माइनस सेंस होता है. देन क्लास 6 वायरसेस, दे हैव सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए जीनोम दैट रेप्लिकेट्स पर डीएनए इंटरमीडिएट, यानी जितने रेट्रो वायरसेस हैं वो सारे यहाँ पे आते हैं, इस क्लास में आते हैं. देन क्लास 7 हैज डबल स्ट्रैंडेड डीएनए जीनोम दैट रेप्लिकेट्स विद आरएनए इंटरमीडिएट. तो कितने क्लासेस, कौन कौन सी क्लास है जिनमें डीएनए जीनोम प्रेजेंट है? क्लास 1, क्लास 2 एंड क्लास 7. उसके अलावा जितनी क्लासेस है, क्लास 3, क्लास 4, क्लास 5, क्लास 6, सब में आरएनए जीनोम है. ठीक है, तो यहाँ पे एग्जांपल्स दिए हुए हैं, प्लीज़ हैव अ लुक ऑन दिस. इसको अच्छे से आपको याद करना होगा. नाउ लेट अस, क्योंकि जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है दैट इज़ बेस्ड अपॉन रिलेशनशिप ऑफ द वायरल जीनोम टू इट्स mRNA, तो उस रिलेशनशिप को भी एक बार हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे. सो दिस रिलेशनशिप इज गिवन इन दिस टेबल इन फिगर 9.11. ठीक है, इसमें क्या है कि जो क्लास 1 और क्लास 7 है, इसमें डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरसेस हैं. ठीक है, तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरसेस है तो प्लस स्ट्रैंड भी है और नेगेटिव स्ट्रैंड भी है. ठीक है, कोडिंग और नॉन कोडिंग स्ट्रैंड्स इसमें होते हैं. तो इसमें जो mRNA बनता है, ठीक है, जो प्लस स्ट्रैंड है, जो माइनस स्ट्रैंड है, उसका ट्रांसक्रिप्शन होगा और mRNA फॉर्म होगा. सो दिस इज़ अ रिलेशनशिप बिटवीन जीनोम एंड mRNA. ठीक है, सो माइनस स्ट्रैंड ऑफ the genome would be transcribed to form the mRNA. Then in class 2 viruses, genome is single stranded plus virus. तो इसमें क्या होगा कि पहले बनेगा double stranded DNA intermediate और उसका जो negative strand होगा उससे उसका ट्रांसक्रिप्शन होगा और उससे बनेगा mRNA. सो दिस इज़ अ रिलेशनशिप बिटवीन जीनोम एंड mRNA. उसके बाद ये तो तीन, ये जो हो गए तीन डीएनए वायरसेस. उसके बाद क्लास 3, क्लास 4, क्लास 5, क्लास 6, ये सारे क्या, आरएनए वायरसेस. तो क्लास 3 वायरसेस में क्या है, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जीनोम है, तो इसमें प्लस और माइनस दोनों स्ट्रैंड्स हैं. तो इसमें भी क्या होगा,
लाइक क्लास वन एंड क्लास टू जो नेगेटिव स्ट्रैंड है माइनस स्ट्रैंड उसका ट्रांसक्रिप्शन होगा और उससे mRNA सिंथेसाइज होगा. ठीक है, सो दिस इज अ रिलेशनशिप. देन क्लास फोर वायरसेस आर सिंगल स्ट्रैंडेड वायरसेस हैविंग प्लस स्ट्रैंड. ठीक है, प्लस सेंस होता है उनका. तो ये जो है सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस वायरसेस ये डायरेक्टली mRNA सिंथेसाइज करते हैं. सो दिस प्लस स्ट्रैंड सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस RNA इज डायरेक्टली यूज एज अ टेम्पलेट फॉर सिंथेसिस ऑफ mRNA मॉलिक्यूल. सो दिस इज अ डायरेक्ट रिलेशनशिप हियर. क्लास फाइव वायरसेस जो है इसमें क्या है कि सिंगल स्ट्रैंडेड नेगेटिव वायरस हैं. ये नेगेटिव सेंस है सिंगल स्ट्रैंडेड RNA का. तो इसमें क्या होगा कि जो ये नेगेटिव माइनस स्ट्रैंड है इसका ट्रांसक्रिप्शन होगा, उससे mRNA सिंथेसाइज होगा. तो ये रिलेशनशिप है. वहीं पे जो क्लास सिक्स वायरसेस हैं इसमें ये क्या है सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस रेट्रोवायरसेस हैं. तो सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस स्ट्रैंड है तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होगा. पहले डबल स्ट्रैंडेड DNA बनेगा, यानी कि जो प्लस स्ट्रैंड है उसके डबल स्ट्रैंडेड बनेगा, मतलब उसका जो नेगेटिव स्ट्रैंड है वो सिंथेसाइज होगा. तो डबल स्ट्रैंडेड DNA इंटरमीडिएट बना. अब इसका जो नेगेटिव स्ट्रैंड है उसकी फिर ट्रांसक्रिप्शन होगी और उससे mRNA सिंथेसाइज होगा. तो ये रिलेशनशिप हुआ जीनोम से लेके mRNA का. इसमें तो इसमें बेसिकली जो है वो ये रिलेशनशिप को काफ़ी अच्छे से यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है.